Right, friends. So now we'll be starting with understanding the following topics in our later half of the session. So we approximately have about little more than an hour up till which we should be able to finish with the SQL syllabus. So we are having what is a view. After we understand what is a view and its syntax is little complex, it has a lot of subparts or clauses. We'll be solving queries related to views, and then we will be going into what is a sequence, and we will be solving the queries related to a sequence. I know a small part is getting left out, but I will not stress too much on the small part, and probably I would take the small part if it is 9:45, and even if we have time to go, I will then finish off with this chapter's part of index and synonyms. If not, I'm not going to stress and do any hush-hush. I'll probably take another half an hour, 45 minutes lecture on some other morning schedule. Don't worry about it. Okay. Now, coming into what are views. So friends, when I'm talking about views, it goes something like this. Imagine that you are having some key data tables in your database, like table T1 and table T2. Yes, some very key tables which are holding some lot of, I'll not use the word confidential, but they're holding a lot of internal company information. Assume that you are having some users from a different department, or you're having some interns who are working in your company from management college. So these are called as ad hoc users. They are called as ad hoc users. Now, friends, these ad hoc users have to work on some data, but that data is available in your tables T1 and T2. Now, you don't want to expose your table T1 and T2 entirely to the ad hoc users. Assume the table T1 is having 20 columns and the table T2 is having 15 columns. I don't want to expose, I repeat, I don't want to expose the 20 columns of T1 and 15 columns of T2 to the outside world. I don't want to expose. Okay. So what exactly we are trying to do is we will create a virtual table, V for virtual, V for view. We will create a virtual table. Let us give it a name as V12, or any suitable name can be given. And this view will have a query. So every view is defined by its query, which is called as a view query, which is nothing but a simple select query, where the select query is selecting some columns from the respective table called T1 and T2. And there is some join condition given so that we are getting related record from the tables. Assume I'm selecting two columns from the table T1 and three columns from the table T2. So in short, I have selected five columns which I think I can expose or I can give to my ad hoc users for them to work. And it's a very simple thing. Like, let's say these ad hoc users are management students and they are management students from the finance team. So friends, if they are management students from the finance team, then there is no need, there is no need to actually expose them the project, technical project based data. There is no need to expose to them the HR related data. There is no need to expose to them the employee personal information like their salary, like their vacations, like their designation. What is the use? These people are finance team people. They are only interested in related money matters or related budgets of the various projects. They are related in information related to budgets and audits. So why are you giving them unnecessary information? So making views is like beneficial in many ways. One thing is you are giving the users what information they need. Second, you are protecting your privacy or your security. Rather than exposing everything, you are exposing what information is needed for the ad hoc users. Okay, so view is very beneficial in that way. Now, what are advantages of views? Let's have a look. Views restrict access
to data because the view can display selective columns from the table. View तो जो columns आप select करोगे वही दिखाएगा. इसके लिए जो access किसी भी ad hoc user को view के जरिए जो access मिलता है that is a restricted access because he also knows that I am not actually seeing the entire table, I am seeing only a subset of a table. Second चीज, कई बार ऐसा होता है कि आपने एक व्यू बना दिया है, उसको एक नाम दे दिया v12 करके, एक नाम दे दिया आपने v12. अब आपने जो व्यू बनाया है v12, उसके अंदर छुपा हुआ ये सेलेक्ट क्वेरी है. अब आप खुद सोचो, एक एडॉक यूजर जो आपके कंपनी में काम करने आया है, उसको आपने ऐसा व्यू बना के नहीं दिया और उसको बोला आप जाओ खुद क्वेरी फायर करो, वो कर पाएगा क्या? आपको लगता है कि एडॉक यूजर्स कॉम्प्लेक्स क्वेरीज फायर कर पाएगा जिनमें जॉइंस की जरूरत पड़ रही है बिटवीन टू और इवन मोर टेबल्स? नहीं कर पाएगा. सो व्यूज कैन बी यूज टू मेक सिंपल क्वेरीज टू रिट्रीव रिजल्ट्स ऑफ कॉम्प्लिकेटेड क्वेरीज. क्यों? बिकॉज ये एडॉक यूजर जो है वो तो व्यू पर तो सिंपल क्वेरी फायर करेगा ना, सेलेक्ट स्टार फ्रॉम v12, इसमें क्या कॉम्प्लेक्स है? लेकिन सेलेक्ट स्टार फ्रॉम v12 में, लेकिन v12 को बनाने के लिए जो कॉम्प्लेक्स क्वेरी लगा वो तो आपने एडॉक यूजर को करने की जरूरत नहीं पड़ी ना. इसके लिए व्यूज मेक थिंग्स सिंपल फॉर एडॉक यूजर्स. एंड द नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, व्यूज प्रोवाइड ग्रुप्स ऑफ यूजर्स एक्सेस टू डेटा अकॉर्डिंग टू द पर्टिकुलर क्राइटेरिया. पीपल हु आर फ्रॉम द HR डिपार्टमेंट, प्लीज एक्सपोज देम ऑल द HR इंफॉर्मेशन. पीपल फ्रॉम द बिजनेस टीम, प्लीज एक्सपोज देम ओनली द बिजनेस इंफॉर्मेशन. सो ऑन एंड सो फोर्थ. इट मेक सेंस? ओके, तो टेबल को मत तोड़ो, टेबल को जैसा है वैसा रहने दो. टेबल के ऊपर मल्टीपल व्यूज बनाओ अलग अलग डिपार्टमेंट्स के लिए, सो दैट अलग अलग डिपार्टमेंट के लोग अपनी रिलेटेड इंफॉर्मेशन को देखकर अपना काम कर सके. ठीक है, अभी यहाँ एक इंपॉर्टेंट, बहुत सुपर इंपॉर्टेंट सेंटेंस है, एंड आई विल बी रिक्वेस्टिंग डिलना टू रीड दिस पैराग्राफ इंटायरली. डिलना, ओवर टू यू. You can present logical subsets or combination of data by creating views of tables. A view is a logical table based on a table or another view. A view contains no data no data of its own, but is like a window through which data from tables can be viewed or changed. The tables on which a view is based are called base tables. The view is stored as a select statement in the dictionary. Correct. In fact, the last sentence is the most important one. The view is not stored as a table, friends. The view is simply stored as a select statement in the data dictionary. Which data dictionary? There's a data dictionary called user_views. इस टेबल के अंदर, इस डेटा डिक्शनरी टेबल के अंदर आपके व्यू का सेलेक्ट क्यूरी स्टोर होता है. ठीक है, अब आई एम श्योर आपने इतना कुछ थ्योरेटिकली समझ लिया, आपने काफ़ी इनक्विजिटिवनेस आई होगी कि भाई हम व्यू बनाते कैसे हैं, इतनी सारी बातें हो गई कैसे बनाते. ये व्यू का सिंटैक्स है, इस पर ज़रा स्ट्रेस मत लो. सिंटैक्स में जो टर्म्स यूज हुए हैं उसका एक्सप्लेनेशन नीचे दिया, उस पर भी स्ट्रेस मत लो. पहले एग्जाम्पल देख लो. Look at an example here. And once I'm explaining the example, I'm going to, moment I end on these two examples, I'm going to impromptu ask questions to Srinath. Please be ready. So friends, here I've written create view. I'm creating a view with the name so-and-so as keyword. As keyword ke baad jo bhi kuch yahan likha gaya hai, isko hum kehte hain hamare view ka query. This is a view query. Select some column names here from employees where department ID is equal to 80. मतलब हम क्या कह रहे हैं कि I want to select all those employees who work for department 80. I want their employee ID, their last name, their salary. And you will feel array, all this information will go in the view. No. View does not holds data. Please remember, what the view holds is only this particular select query. That's it. क्यूरी तो जगह नहीं लेता ना. तो अगर आपने कल ऐसा स्टेटमेंट लिखा, सेलेक्ट स्टार, दैट मीन्स ऑल कॉलम्स फ्रॉम
व्यू का नाम है EMPVUAT, तो पता है क्या होगा? दिस व्यू विल एक्चुअली इंटरनली गेट रिप्लेस्ड बाय इट्स सेलेक्ट क्यूरी विच विल रन एंड द सेलेक्ट क्यूरी इज फेचिंग द डेटा फ्रॉम द टेबल कॉल्ड एम्प्लॉइज बट यू विल सी द आउटपुट. सो मेनी पीपल गेट मिस्टेकन. अरे नहीं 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 व्यू में डेटा पड़ा हुआ है. मैं पूछता हूँ ऐसा क्यों कह रहे हो? कहते नहीं रॉकी जी है, क्योंकि जब मैंने ऐसे क्यूरी फायर की सेलेक्ट स्टार फ्रॉम व्यू का नाम तो मुझे आउटपुट आया. जी बिल्कुल आपका आउटपुट आया, मैं कहाँ ना कह रहा हूँ, लेकिन आप ये समझिए कि जो आपका आउटपुट आ रहा है वो आउटपुट आपको एक्चुअली ये सेलेक्ट क्यूरी रन टाइम पर डायनेमिकली रन होती है ऑन द फ्लाई. सो वेन एवर यू गिव अ नेम ऑफ द व्यू इज एक्चुअली रिप्लेस्ड बाय इट्स क्यूरी एंड दैट क्यूरी रन विच गिव्स यू द डेटा. ओके नाउ आई हैव जस्ट मेंशनड ऑफ हाउ दिस व्यू इज वर्किंग. What is the type of data the next view is holding? Srinath should try and explain it. Okay. So in the second example, the view sal view 50, it is holding the employee ID number, mm-hmm. last name mm-hmm. of the employee and the annual salary of the employees mm-hmm. per the department IDs for the department ID 50. That is the employees working in the department 50. Mm-hmm. Its their employee ID and last name and annual salaries are holding the view sal view 50. Correct. So when you're saying that it is for all people who are working in department 50, or for those employees, the employee ID, the last name and annual salary is there in the view. I would like to know one thing. What is going to go in the view? The column name or the alias name? The alias name. Perfect. Number, name and annual salary. Very nice. Very nice. So, if I give an aliases to the column, friends, aliases jo hai wo aapke view mein aa jayenge. So, next question related to views to you, Srinath, is if I say select star from sal view 50, if I say select star from sal view 50, then in that case I would like to know from you ki when I say select star from sal view 50, to are you trying to say that all the select queries data is like stored in the view, or when you give the view name dynamically at runtime it is replaced with the select query? At the runtime, it is replaced by this. Okay, like so that means view doesn't hold any data. No, it is not. It doesn't hold any data because it is just referring that particular select statement. Correct. It is only referring to the table through the select statement. Very nice. One more thing which I thought of, I should ask you. The table on which the view is based is called what table? Temporary table or base table? Base table. Very nice. Good. So friends, now you have understood how a view looks like. Ab thoda syntax dekho. Create or replace view keyword hai, phir view ka naam. Replace view ka. Okay, agar maan lo koi view aapke naam ka exist kar raha hai aur aap bolte nahi nahi mere ko wo purana wala view ka definition change karke dusra kuch dena hai. Mere paas ek view v1 hai. मुझे उसके सेलेक्ट क्वेरी या डेफिनेशन को चेंज करना है तो कर लो. यहाँ लिख दो क्रिएट और रिप्लेस. अगर ये व्यू नहीं रहेगा तो बन जाएगा, और अगर वो व्यू रहेगा v1 करके व्यू रहेगा तो वो ओल्ड व्यू v1 को रिप्लेस कर देगा नया सब क्वेरी या नया सेलेक्ट क्लॉज के स्टेटमेंट से. ओके नेक्स्ट विद चेक ऑप्शन एंड विद रीड ओनली, ये मैं आपको बाद में समझाऊंगा, मतलब अभी थोड़ी देर के बाद समझाऊंगा, 10-15 मिनट के बाद. इमीडिएटली आपको मैं कुछ नहीं कहूंगा इस पर. अभी देखिए फोर्स नो फोर्स क्या होता है. बाय डिफॉल्ट हमारा नो फोर्स वाला ऑप्शन सेट होता है. बाय डिफॉल्ट नो फोर्स वाला ऑप्शन सेट है. बाय द वे देखिए जब हम कोई भी व्यू बनाते हैं तो हमारा व्यू एक बेस टेबल पर बनता है ना. लेकिन अगर मैं आपको ये कहूँ कि मैंने अब तक तो बेस टेबल बनाया ही नहीं है, मैंने अब तक बेस टेबल बनाया ही नहीं है, तो नेचुरली आपका फिर यही सोचना होगा ना, फिर तो व्यू बन नहीं सकता. बन सकता है,
I can make a view before making a base table by writing the word called force. Advisable नहीं है use करना, लेकिन चलो अगर मान लो आपको view बनाना है before making the base table, तो आप word force use कर सकते हैं. Force का मतलब ये होगा कि please make the view even if the base table doesn't exist. Mind you, ये वाला view किसी काम का नहीं होगा. अगर आपने forcibly कोई view बनाया तो वो किसी काम का नहीं होगा, वो usable नहीं होगा जब तक हम base table ना बनाए. ठीक है, right? So I hope the options are like kind of somewhat clear. So just let me then get into the question now. 7.23 A and 7.23 B दोनों हम साथ में करने वाले. If we add records to base table, are they visible in the view? Answer is clear cut yes. इसका reverse सोचो जरा. If we add records to view, are they visible in the base table? Sir, हम view में records add ही नहीं कर सकते. अभी तो आपने कहा view logical table है. Correct है. तो view क्या करता है? अगर आप कोई record add नहीं, कोई कुछ भी करने आ जाओ, आप कोई भी operation करो, insert करो, update करो, delete करो, या आप सेलेक्ट ऑपरेशन परफॉर्म करो, आप इन चारों में से कोई भी ऑपरेशन अगर परफॉर्म करने गए आपके व्यू पर, तो व्यू कुछ नहीं करता. व्यू इस ऑपरेशन को बाईपास करके या डाइवर्सिफाई करके लेके जाता है टेबल के ऊपर. व्यू इस इंफॉर्मेशन को बाईपास करता है या डाइवर्सिफाई करके लेके जाता है टेबल के ऊपर. ये काम करता है, वो कुछ कर नहीं रहा. वो बोलता है मेरे पास आने दो क्वेरी को, मैं आई विल डाइवर्सिफाई टू द टेबल, खत्म. तो अल्टीमेटली अगर आपने कोई रिकॉर्ड इंसर्ट करने की बात की व्यू में, तो वो रिकॉर्ड व्यू में ना इंसर्ट होकर इन शॉर्ट टेबल में इंसर्ट हो जाएगा. ठीक है, एज सिंपल एज दैट, बिकॉज व्यू को पता है ना उसका बेस टेबल कौन है. ठीक है, दोनों के आंसर यस है, लेकिन प्रूफ करना बहुत इंपॉर्टेंट है. अब प्रूफ मैं नहीं करूंगा, प्रूफ हम सब मिलकर करेंगे. देखिए कैसे. So first what I am doing is I am writing create or replace view. I am making a view called emp underscore view over a table employees 3. I think ये table हमने कल बनाया था. We made this yesterday. I'll just check it right now. बिल्कुल, ये table मेरे पास है. मैं hold कर रहा हूँ lecture को. जरा आप लोग check करोगे आपके पास employees 3 table है या नहीं, please जरा check करो. ओके दोस्तों, मुझे दीपक से एक्नॉलेजमेंट आ गया है ऑन द ग्रुप कि आपके पास टेबल है. विशाल डिन्ना ने भी एक्नॉलेज कर दिया, मतलब होगा. ठीक है, मतलब बनाया था. माय मेमोरी, वी मेड द टेबल. राइट, सो व्हाट आई एम डूइंग इज आई एम क्रिएटिंग अ व्यू, सेलेक्टिंग अ फ्यू कॉलम्स फ्रॉम द एम्प्लॉयज टेबल. आप सब जानते हो, मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है कि इस टेबल में ये तो सेलेक्ट क्यूरी लिखी हुई है, ये व्यू की क्यूरी है. दिस इज अ व्यू क्यूरी. सो हियर आफ्टर emp underscore view इज बेसिकली अ नेम फॉर दिस पर्टिकुलर क्यूरी. अब अगर मैं लिखूं सेलेक्ट स्टार फ्रॉम emp underscore view, तो ऑल ऑफ यू नो वेरी क्लियरली कि रॉकी सर, रॉकी जी, ये emp underscore view जो है इसके पास कुछ डेटा नहीं है. जब आप इसका नाम लिखते हो तो इन शॉर्ट दिस इज गेटिंग रिप्लेस्ड बाय सेलेक्ट क्यूरी. सो इन शॉर्ट दिस बिकम्स अ नेस्टेड क्यूरी. सेलेक्ट स्टार फ्रॉम आउटर क्यूरी हो गया, ब्रैकेट ओपन ब्रैकेट क्लोज में यहां पर आपके मन में एक इनर क्यूरी लेके आइए, और वो इनर क्यूरी का जो आउटपुट आ रहा है दैट इज वॉट इज बींग डिस्प्लेड बाय द आउटर सेलेक्ट स्टेटमेंट. लेकिन दुनिया को समझ में नहीं आया ना, दुनिया को क्या लग रहा है? What is the ad hoc user feeling that emp underscore view holds the data? But fact is, emp underscore view holds nothing. कुछ नहीं उसके पास. ठीक है? अब ये देखिए, क्या कर रहा हूँ मैं? 7.23a को आंसर कर रहा हूँ. Add records to the base table. जी, अभी करते हैं.
I am adding a record to the base table, and I'm trying to check now the view, that is the record added up to the view. Yes, it did. I added the record 16 Eden to the table employees 3. And correspondingly, फिर मैंने व्यू में चेक किया, अरे व्यू में रिकॉर्ड आ गया. व्यू में रिकॉर्ड नहीं है भाई. व्यू अपने रिकॉर्ड रन टाइम डायनेमिकली एम्प्लॉइज 3 टेबल से ही फेच करता है. सिंपल, ठीक है. अब उल्टा करें, लेट मी इंसर्ट अ रिकॉर्ड इन द व्यू, तो देखते क्या होता है. कुछ नहीं होगा. इफ यू एवर इंसर्ट अ रिकॉर्ड इन द व्यू, इट विल डाइवर्सिफाई द इंसर्ट स्टेटमेंट एंड रन इट ओवर द बेस टेबल. तो हुआ ये कि आप गए रिकॉर्ड इंसर्ट करने या अपडेट करने या डिलीट करने ओवर द व्यू, व्यू उसको डाइवर्सिफाई कर देगा उस कॉल को और बेस टेबल पर रन कर देगा. तो नो वंडर बेस टेबल में देखिए असर पड़ रहा है उसका, 17 आरियन इज गॉट इंसर्टेड. राइट, आई होप यू एबल टू गेट दिस नाउ. सो द आंसर फॉर 7.23 ए एंड 7.23 बी इज यस. So I want all of you to run this much part, which I have highlighted. It may be in your notes. आपके notes में रहेगा, but फिर भी मैंने आपको दे दिया chat पर. ठीक है, you all have 2 minutes. Please, within 2 minutes, try to finish this. Very nice, very nice. So majority people are reporting that it is done. Fantastic, very nice. Okay, so now let's move on to the query 7.24. Actually 7.24's theory part is already given in the notes over here, and I should say indirectly 7.24 has been done. Now to understand it has been done, I would request one of you to read this. Okay, so Dilna, could you please read this query over here once, the question over here, 7.24? Yes sir. By default, view is updatable, that is DML allowed, and consistent with the table, base table. Justify this table statement. Can you please tell me, Dilna, one simple thing? When you perform any kind of DML, which we did in the previous case, like example insert,
if I do any kind of DML on the view, is it really happening on the view or does it get bypassed to the table? Bypassed to the base table. That's it. That's the answer. So if anything is getting bypassed to the base table, naturally the view and the base table will always remain consistent. Yeah. Perfect. Right. So I would now move on to 7.25 to explain to you the two clauses which are used along with views. How to create a non-updatable view. You see, I want to make a view which somebody cannot update. That means nobody can do a insert, update, delete, merge. No DML operation can be done on the view. Okay, cool. So in this case, you define the whole view normally, and at the last, add the clause with read only. उसके वजह से आपका व्यू नॉन अपडेटेबल व्यू बन जाएगा, उसके ऊपर कोई डीएमएल ऑपरेशंस परफॉर्म नहीं कर पाएगा. मैं अभी आपको करके दिखाता हूं. नेक्स्ट, हाउ टू क्रिएट अ रिस्ट्रिक्टेड व्यू. रिस्ट्रिक्टेड व्यू का मतलब ये होता है कि ऐसा व्यू जो जिसके ऊपर हम डीएमएल ऑपरेशन परफॉर्म तो कर पाए लेकिन हम कुछ ही डीएमएल ऑपरेशन परफॉर्म कर पाए, सब नहीं परफॉर्म कर पाए. सो आई शुड बी इन ए पोजिशन ऑफ रिस्ट्रिक्टिंग द व्यू और रिस्ट्रिक्टिंग द ऑपरेशन ऑन द व्यू. दिस कैन बी डन बाई यूजिंग विच चेक ऑप्शन क्लॉज. सो यू मे फाइंड दिस लिटिल ट्रिकी बट ट्रस्ट मी इट्स वेरी सिंपल. सो इफ यू गेट कन्फ्यूज प्लीज डोंट फील शाई और रिलक्टेंट टू आस्क मी. एंड इफ यू हैव अंडरस्टूड टेक द अदर वे अराउंड. Not understood, you'll probably not feel shy to ask me. But if you've understood, you should volunteer to come ahead and tell that, Rocky ji, I would like to re-explain this. Then I'll be very happy. Okay, let's see. I'm creating a non-updatable view on which DML operations are not allowed. And we are using with read-only clause, extra clause. Now I'm just going out of this query here, which you can see. I'll clear my screen completely. So I'm creating a view, emp view read only. The select query is select some blah blah columns for employee table. Please notice we have a clause with read only. ये जो क्लॉज है ना दोस्तों, ये एक किस्म का कंस्ट्रेंट है. आपको इस कंस्ट्रेंट को अगर नाम देना है तो आप लिखोगे कंस्ट्रेंट कीवर्ड और कंस्ट्रेंट का नाम. इन शॉर्ट, विद रीड ओनली कंस्ट्रेंट को आपने एक नाम दिया है. ये लोग पूछते क्या है देना जरूरी है, मैं कहता हूं नहीं, देना जरूरी नहीं है. अगर आपको चाहिए तो आप विद रीड ओनली लिखकर भी छोड़ सकते हैं, समीकरण देकर छोड़ दो तो भी वो सेम काम करेगा. जवाब मुझे आया कि ऐसा किस्म का एक व्यू बन गया है जिसके ऊपर आप केवल रीड कर सकते हो, आप कोई डीएमएल नहीं कर सकते. चलो प्रूफ करो, अभी प्रूफ करते. ये देखिए, मैं आपके सामने एक इंसर्ट ऑपरेशन परफॉर्म कर रहा हूं जो डीएमएल स्टेप है. इंसर्ट, अपडेट, डिलीट, मर्ज मैं परफॉर्म कर रहा हूं व्यू के ऊपर जो अलाउड नहीं है. ये देखिए क्या जवाब आया, कैनॉट परफॉर्म अ डीएमएल ऑपरेशन ऑन अ रीड ओनली व्यू. खत्म. मतलब जो व्यू है उसके ऊपर आप सेलेक्ट यूज करके डेटा एक्सेस करो, लेकिन उसको आप उस व्यू के डेटा को आप ऑल्टर नहीं कर सकते. क्या वाइस वर्सा होल्ड करेगा? वाइस वर्सा मतलब अगर मैं रिकॉर्ड को व्यू के अंदर इंसर्ट ना करके, मान लो अगर मैं रिकॉर्ड को Employees 3 टेबल जो बेस टेबल है उसमें इंसर्ट करता हूं, तो क्या मुझे चेंजेस दिखेंगे व्यू में? नेचुरली दिखेंगे, क्यों नहीं दिखेंगे? भाई अंडरस्टैंड करो, व्यू को आपने रीड ओनली बनाया है, इसका मतलब व्यू को आप ऑल्टर नहीं कर सकते. लेकिन जिस बेस टेबल पर व्यू बेस्ड है उसको तो आप ऑल्टर कर सकते हो ना, उसमें तो चेंजेस कर सकते हो. सो
if we update the base table, does read-only view gets updated? Of course, yes. See, view is not holding anything. I'm again telling you this. View अपने अंदर कुछ hold नहीं करता. जब आप कोई query run करते हो, जो view use करता है, तो view अपना select query run करता है. इसका मतलब अगर मैं अभी employees की table में फिरोज का record add करूं, तो employees की table में record फिरोज का आ गया. ठीक है? और अगर मैं अभी कहूं select start from view का नाम, तो ultimately क्या होने वाला है? ये जो व्यू का नाम है वो उसके सेलेक्ट क्यूरी से रिप्लेस होगा और वो अब रन करेगा एट दिस इंस्टेंट. अभी हुए 10:02, अब वो रन करेगा ना 10:02 पर. तो फिरोज का रिकॉर्ड टेबल में था ना, इसके लिए फिरोज का रिकॉर्ड भी आउटपुट में आपको दिखेगा. इन शॉर्ट वर्ड्स, इन सिंपल वर्ड्स, व्यू ऑलवेज रिमेन्स कंसिस्टेंट विद इट्स बेस टेबल. ये बाय हार्ट रखना, व्यू हमेशा अपने बेस टेबल के साथ कंसिस्टेंट रहता है. ऐसा कभी नहीं होगा कि टेबल और कुछ दिखा रहा है, व्यू और कुछ दिखा रहा था, पर व्यू क्यों बनाया आपने? व्यू इज लाइक अ विंडो. विंडो के पीछे जो आपने, ग्लास के पीछे जो आपने रखा है वही दिखेगा ना. इट कांट बी डिफरेंट, नो राइट? ठीक है. अब मैं चाहता हूं कि आप लोग ये विद रीड ओनली ऑप्शन जो मैंने अभी किया वो आप लोग भी ट्राई करो. अगर आपके पास क्यूरी नहीं है तो मुझसे पूछो. क्यूरी अगर है तो बढ़िया, फिर आप एग्जीक्यूट कर सकते हैं. नहीं है तो मैंने आपको जो पंच किया है चैट में आप उसको यूज कर सकते हैं. तो होल्ड कर, हाउ मेनी अवर पीपल हैव फिनिश्ड विथ रीड ओनली ऑप्शन? दे विल गिव मी सम इंडिकेशन ओवर द चैट आई डन, और प्रॉब्ली रिकॉर्ड से 7.25 डन. कुछ तो मुझे बताइए. Great. So Deepak, Dhruvi, Sheena, Tilla, Prasad says done. Waiting for others.
Very good, friends. So I can see majority people are saying that they are done with this. Very nice. Okay. Chaliye, let's move one small step further. I'm moving into 7.26, which says with check option. दोस्तों प्रीवियस केस में आपने डीएमएल पूरी तरह से रोक दिया विद रीड ओनली लिखकर आपने डीएमएल को पूरी तरह से रोक दिया अभी आप कह रहे हो कि नहीं डीएमएल चाहिए मुझे लेकिन आई वांट डीएमएल ऑपरेशंस अकॉर्डिंग टू सम कंडीशंस अकॉर्डिंग टू सम कंस्ट्रेंट्स ठीक है क्या कंस्ट्रेंट्स क्या कंडीशंस ये देखिए So, मैंने एक व्यू बनाया यहाँ पर उसकी उसकी व्यू क्यूरी है सेलेक्ट समथिंग फ्रॉम द एम्प्लॉयज थ्री टेबल आप नोटिस कीजिए कि इस सेलेक्ट क्यूरी में एक वेयर क्लॉज है आप कहोगे हाँ ठीक है क्या फर्क पड़ता है जी फर्क कुछ नहीं पड़ता लेकिन वेयर क्लॉज को ध्यान से देख लेना वेयर क्लॉज कहता है कि मेरे इस व्यू में Employees 3 base table से वही employees pick किए जाने चाहिए जिनकी employee ID 50 से कम है मतलब अगर आपकी employee ID 61 है तो आपका entry इस view में नहीं आएगा हाँ ठीक है fine अभी जो where condition है ना इसको lock किया जा रहा है जैसे KBC में आप answer को सही answer को lock करते हो वैसे ही where employee ID less than 50 जो where condition है इस ऑप्शन को लॉक किया जा रहा है बाय सेइंग विद चेक ऑप्शन कंस्ट्रेंट कीवर्ड और उसका कंस्ट्रेंट का नाम दिया अब जरा ये देखना इसका इंपॉर्टेंस क्या है लुक एट दिस कमेंट ऑफ माइन वी कैन नॉट इंसर्ट और अपडेट एनी रिकॉर्ड विच वायलेट्स द वेयर क्लॉज व्हाट आर मी डूइंग I am trying to insert into the view an employee whose ID is 53. आप कहोगे अरे Rocky उससे क्या फर्क पड़ता है आप व्यू के ऊपर अगर कोई भी DML करोगे तो any which ways वो बाईपास होकर टेबल के पास चले जाता है लेकिन ये व्यूज इसको बाईपास होने देगा ही नहीं ना इट्स लाइक अ टोल नाका इट्स लाइक अ पुलिस का नाकाबंदी है द टोल नाका ऑन द इंडिपेंडेंस डे फॉर टाइट सिक्योरिटी द व्यू सेज नो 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 मैं इस क्यूरी को आगे जाने नहीं दूंगा टू द बेस टेबल क्यों क्योंकि इसमें जो एम्प्लॉय आईडी है वो वेयर कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रहा तो जो व्यू है वो इस क्यूरी को आगे जाने देता ही नहीं एज यू कुड सी यू गेटिंग एन आंसर सो इट सेज दैट द व्यू व्हिच हैज बीन क्रिएटेड इज विद चेक ऑप्शन एंड चेक ऑप्शन के मुताबिक वेयर क्लॉज की वायलेशन हो रही है वेयर क्लॉज सेटिस्फाई नहीं हो रहा अच्छा है तो बढ़िया हो गया मतलब आप व्यू को अपडेट कर सकते हो ईएमएल कर सकते हो लेकिन एक दायरे में रहकर एक रेंज में रहकर अब देखिए जैसे ही मैंने इस व्यू को कहा इंसर्ट करो अपने अंदर रिकॉर्ड विच इज बिलो 50 उसने कर दिया कोई दिक्कत नहीं हुई ये होता है That you want to have a restricted DML, then you need to use with check option. Okay, so friends, now I wish that all of you should run this particular set of queries with check option. Take 2 minutes, aram se ise run karo. Hello, sir. Yes, Akshay. Sir, when we create a new queue with where clause, we should there is a compulsion that we should give the with check option. No, not important. If you don't give, then If you don't give, then you're not giving due importance to the restriction. Okay. You see, then you're not giving due importance to the restriction. Then MQ will check. If I add 53 also, it will add it. Yes, it will add it. It will add it to the base table. वो जाने देगा उसको base table. लेकिन जब आप query fire करोगे आपके view के ऊपर तो आपको वो record दिखाई नहीं देगा 53 वाला क्योंकि आपका where condition जो है वो 53 का allow नहीं करता. समझे ओके
Well, very nice. Deepak and Dilna have reported as done. Srinath also reported done, waiting for others. ग्रेट, मेजॉरिटी दोस्तों ने रिपोर्ट किया कि आपका क्वेरी विद चेक ऑप्शन हो चुका है. सो आई थिंक आई कैन मूव फर्दर. नाउ द लास्ट टॉपिक आई थिंक आई विल बी एबल टू फिनिश टुडे बिफोर 10:40 वुड बी रिलेटेड टू सीक्वेंसेस. ओके, सो फ्रेंड जस्ट सेकेंड. Yes, friends, I'm sorry I had to interrupt the session for a minute. Right, so let's have a look, friends. So we are thinking now of using sequences. Now what sequences are? मैंने आपको example दिया था कि if I'm looking at any kind of a bill or a invoice generation, let's say on Amazon or on Flipkart, then how are these unique numbers generated for so many simultaneous transactions? So then we need to talk of bill number generation, bill number or invoice number generation for like say Amazon, Flipkart, Swiggy, etc., etc. There's a very important question which you need to ponder on, is how do they generate unique numbers for many simultaneous transactions, for many parallel transactions, for many parallel transactions. How is this possible? So the answer to this is very, very simple. The answer to this is by using sequence. By using sequence. Okay? Now, the point is that if you're planning to use a sequence, how should we do it? Let's have a look. So friends, creating sequence is super simple. If I'm creating a simple sequence without parameters, it is too simple. By default, every sequence starts with one and it also increments by one each time. So let me create a simple sequence. But before that, let me first drop this sequence, because if the sequence is already existing, it won't allow me to create another sequence of the same name. First, let me drop it. So see, sequence dropped. Iska matlab mere system mein is sequence, is naam ka ek sequence pehle se tha, to mujhe pehle drop karna padega usse. Aap kahoge, are aap likhte create aur replace likhte. Haan, sequence ko aap replace nahi kar sakte. व्यूज को रिप्लेस कर सकते, सीक्वेंस को रिप्लेस नहीं कर सकते. जैसे टेबल होता है वैसे सीक्वेंस होता है. यू कैन ओनली डू क्रिएट कमांड ओवर इट. ठीक है, अब सीक्वेंस बन तो गया है ओरेकल डेटाबेस में. इसको यूज कैसे करें? इसको हम यूज ऐसे करेंगे, सेलेक्ट
एक सीक्वेंस के पास दो एट्रीब्यूट्स होते हैं, एक होता है नेक्स्ट वैल, दूसरा होता है कर वैल, दैट इज करंट वैल्यू. लेट मी शो यू फर्स्ट द नेक्स्ट वैल्यू. सो सीक्वेंस, व्हेन यू से नेक्स्ट वैल, इट विल गिव यू द फर्स्ट अनयूज्ड वैल्यू. सो इस सीक्वेंस में जो सबसे पहला अनयूज्ड वैल्यू है वो 1 है. एक बार और रन कीजिए, देखिए 2 हो गया, एक बार और रन कीजिए 3 हो गया. लेकिन अगर आपको ये जानना है कि लास्ट इनवॉइस नंबर क्या था, लास्ट इनवॉइस नंबर क्या था, तो हम कर वैल्यूज कर सकते हैं. सो कर वैल विल टेल मी व्हाट वाज द लास्ट जनरेटेड इनवॉइस नंबर. आप जितनी बार भी कर वैल्यूज करोगे आपको 3 आंसर आएगा. अगर आप अभी आपने नेक्स्ट वैल्यूज किया तो आप आगे बढ़ोगे टू 4. अब आप सोचोगे ओके रॉकी जी कहां तक जा पाओगे आप इसे नेक्स्ट वैल कर करके. आई कैन गो टू अ नंबर ऑफ 38 डिजिट्स लॉन्ग. तो आप इमेजिन करो इफ आई राइट 38 टाइम्स 9 हियर, दैट नंबर विल बी अ ट्रिलियंस ऑफ ट्रिलियंस. मतलब मैं और आप बोल नहीं पाएंगे वो नंबर, इतना बड़ा नंबर होगा. सो इट इज लाइक क्लोज टू इन्फिनिटी. कौन से, आप मुझे बताओ ना, कौन से इन्वॉइसिंग एप्लीकेशन में या बिलिंग एप्लीकेशन में यू विल गो टू ट्रिलियंस ऑफ ट्रिलियंस ऑफ ट्रांजेक्शन. ऐसा सॉरी होता है यार. सो इट्स फ्रॉम अ एप्लीकेशन परस्पेक्टिव इट इज लाइक ऑलमोस्ट लाइक इन्फिनिटी. ठीक है, अब सवाल आपके मन में आएगा कि सीक्वेंस में पैरामीटर्स कौन कौन से हैं. बहुत सारे हैं. सिंटैक्स ऑफ ऑल पॉसिबल पैरामीटर्स गो लाइक दिस. व्हेन यू डिफाइनिंग अ सीक्वेंस यू मे नॉट ऑलवेज स्टार्ट विद डिफॉल्ट वैल्यू 1. यू वांट टू स्टार्ट विद सम अदर वैल्यू. बताइए कौन सा वैल्यू से शुरू करना चाहते हैं. तो आप लिखोगे स्टार्ट विद ए, वेयर ए इज सम वैल्यू विच यू वॉन्ट टू स्टार्ट विथ. इंक्रीमेंट इज बाय डिफॉल्ट इज बाय 1, बट इफ यू वॉन्ट टू इंक्रीमेंट बाय डिफरेंट वैल्यू यू कैन से इंक्रीमेंट बाय बी. नेक्स्ट, आपका सीक्वेंस किस मैक्सिमम वैल्यू तक जा सकता है. बाय डिफॉल्ट इट विल गो अप टू इंफिनिटी, राइट, अप टू द कैपेसिटी ऑफ ओरेकल. बट इफ यू वॉन्ट टू रिस्ट्रिक्ट टू सम वैल्यू ऑफ योर चॉइस लाइक 100, 200, 1000, तो ठीक है मैक्स वैल्यू सी दे दीजिए, वो वहां तक ही जाएगा, उसके ऊपर नहीं जाएगा. By default, it is no max value. That means there is no maximum value. As much as Oracle can support, your sequence will go on increasing. Friends, you can make a decrementing sequence also. अगर मैं कहूँ increment में minus 1, तो sequence उल्टा जाएगा फिर. Sequence उल्टा जाएगा फिर. So, अगर आप increment में minus 1 करोगे, तो sequence उल्टा जाएगा. इसका मतलब ये हुआ कि अगर decrementing sequence है, तो आप मुझे एक min value दे सकते हो. बैकवर्ड जाते समय यू कैन गिव मी अ मिन वैल्यू. अगर आप मुझे नो मिन वैल्यू दोगे तो फिर वो रुकेगा नहीं, वो चले जाएगा जहां तक ओरेकल नेगेटिव नंबर हैंडल कर सकता है वहां तक चले जाएगा. इंटरनली सीक्वेंसेस कुछ कैश मेमोरी यूज करते हैं. अगर आपको चाहिए कि वो कोई कैश मेमोरी यूज ना करे तो आप नो कैश ऑप्शन दे सकते हैं. बाय डिफॉल्ट देयर इज स्मॉल अमाउंट ऑफ कैश मेमोरी रिजर्व फॉर द सीक्वेंस. नेक्स्ट, सीक्वेंसेस कैन बी साइक्लिक. If you want the sequence to be cyclic, you will use a keyword cycle. By the way, default is no cycle. मुझे पता है आपको confused हो रहा होगा. Cyclic, no cyclic. Patience रखें, clear हो जाएगा. ये तो मुझे भी demonstrate करना possible नहीं है आपके लिए, because sequences can take inputs in time ordered fashion. Sequences can take inputs in time ordered fashion. So, आपका sequence, आपका जो input है वो टाइम ऑर्डर्ड सीक्वेंस में आ रहा है कि नहीं, टाइम ऑर्डर्ड सीक्वेंस में आ रहा है कि नहीं आ रहा है. सो वो रियल टाइम क्लस्टरिंग में समझ में आता है. सो रियल टाइम क्लस्टरिंग मतलब जब रियल टाइम डेटा पे हम काम करते हैं तो हमारे जो इनपुट्स आ रहे हैं तो वो उनको ऑर्डर करता है अकॉर्डिंग टू टाइम स्टैम्प्स. अब इमेजिन कीजिए ना, सपोज दो ट्रांजेक्शन आपके पास साथ में आए. दिस इज द सर्वर ऑफ लेट्स से डीमार्ट. And two people all over India booked the order exactly at the same time. One person is in Andheri, one person is in Chandigarh. Both booked the order on the DMart app exactly at the same time, at the same second, at the same millisecond. I mean, dono mein distinguish kaise karoge phir aap? So, is situation mein the time in which the order was placed, I agree, is the same. Now, in this situation, there has to be some other criteria.
टाइम स्टैम्प के अलावा देयर हैज टू बी सम अदर क्राइटेरिया, प्रॉब्ली द टाइम एट विच द रिक्वेस्ट वॉज रिसीव्ड और प्रॉब्ली द काइंड ऑफ प्रेफरेंस विच इंटरनली हैज बीन सेट इन द डीमार्ट एक्ट, कि अगर अंधेरी और चंडीगढ़ का दोनों का सेम टाइम पर अगर इनपुट आए तो इट शुड बी अरेंज इन अल्फाबेटिकल ऑर्डर, फर्स्ट अंधेरी देन चंडीगढ़. सो इनवॉइस नंबर वन हियर, इनवॉइस नंबर टू हियर. कुछ तो ऑर्डरिंग देना पड़ेगा ना, सम ऑर्डरिंग हैज टू बी गिवन नो. सो दैट्स व्हाट ऑर्डर क्लॉज डस. इसको दिखाना मेरे लिए पॉसिबल नहीं है बिकॉज दिस रिक्वायर्स रियल टाइम डेटा एंड इट रिक्वायर्स मच मोर सेटअप देन व्हाट वी आर वर्किंग ऑन. ओके, जस्ट थ्योरेटिकली अंडरस्टैंड कि ऑर्डरिंग का मतलब होता है कि टाइम स्टैम्प्स अगर सेम हो तो ऑर्डर देने का कोई और तरीका है. ठीक है, अभी मैं कुछ सीक्वेंसेस यहां आपको दिखाने वाला हूं और आप भी इनको फिर रन करोगे. आप सोच रहे होगे कि ये डेटा मेरे पास, बाय द वे एक सेकंड आई एम होल्डिंग, श्रीनाथ ये सब डेटा आपके पास है क्या नहीं, जरा चेक करके बताओ मुझे आपके वर्क स्पेस में. क्या कर रहा हूँ दोस्तों, आई एम गोइंग टू क्रिएट अ डिक्रीमेंटिंग सीक्वेंस एंड आई वॉन्ट मोस्ट ऑफ यू टू आंसर ऑन द चैट. सो आई एम क्रिएटिंग अ सीक्वेंस हियर इन फ्रंट ऑफ यू. माई क्विक क्वेश्चन टू यू ऑल इज, ये जो सीक्वेंस बन रहा है ये किस वैल्यू से स्टार्ट करेगा, जीरो से कि वन से? With what value do you think is going to start? Srinath, Deepak and Gopala ने answer किया है. बिल्कुल, आप देख रहे हो ना, start with zero लिखा हुआ है. मतलब ये sequence शुरू होगा zero से. Great. Next question. ये जो sequence है, जो शुरू zero से हो रहा है, इसका अगला value क्या होगा? Will it be one or will it be minus two? बराबर. मतलब ये सीक्वेंस कौन सा है, इंक्रीमेंटिंग INR या डिक्रीमेंटिंग DEC? क्या सीक्वेंस है, इंक्रीमेंटिंग या डिक्रीमेंटिंग? डिक्रीमेंटिंग सीक्वेंस है. बढ़िया, बहुत अच्छे. एक काम करते हैं, अब मैं कुछ रन करके आपको दिखाने वाला हूं. आई एम सिलेक्टिंग सीक्वेंस का नाम डॉट नेक्स्ट वैल्यू फ्रॉम ड्यूल. पहला वैल्यू जीरो आया, नेक्स्ट वैल्यू माइनस टू, फिर माइनस फोर, फिर माइनस सिक्स. अरे ये क्या हो गया भाई, माइनस सिक्स के बाद आगे माइनस एट पर वो गया ही नहीं. वो तो कह रहा है सीक्वेंस सो एंड सो गोज बिलो मिन वैल्यू एंड कैनॉट बी इंस्टेंटिएटेड. मतलब मैं अपने सीक्वेंस को माइनस सिक्स के नीचे लेके नहीं जा पा रहा था, ऐसा क्यों हुआ? अच्छा अच्छा, जो मिन वैल्यू है वो माइनस सिक्स है, इसके लिए मैं माइनस सिक्स के नीचे उसको लेके नहीं जा पा रहा हूं. अब मुझे एक फ्रेंकली बात बताओ यार, इस सीक्वेंस में जो मैक्स वैल्यू मैंने वन देके रखी हुई है उसका कोई यूज है, कुछ एप्लीकेशन है उसका? करेक्ट आंसर इज नो, क्योंकि ये डिक्रीमेंटिंग सीक्वेंस है. अब जो डिक्रीमेंटिंग सीक्वेंस होगा उसमें अपर वैल्यू या अपर लिमिट का कुछ महत्व ही नहीं होता, कुछ इंपॉर्टेंस ही नहीं है उसका. इसके लिए डिक्रीमेंटिंग सीक्वेंस में मैक्स वैल्यू जो वन है, मतलब उसको कोई मैक्स वैल्यू देने का मतलब ही नहीं है. मैक्स वैल्यू देने का मतलब तब होगा जब ये सीक्वेंस इंक्रीमेंटिंग होता. ओके, राइट. सो आई होप यू गॉट दिस वेरी क्लियरली. नाउ आई एम वेटिंग टिल ऑल ऑफ यू एक्चुअली रन थ्रू द डिक्रीमेंटिंग सीक्वेंस. मैं वेट कर रहा हूं जब तक आपका डिक्रीमेंटिंग सीक्वेंस हो. आई एम होल्डिंग.
Very nice. So I can notice the majority of people are reporting as it is done. Good. अभी दोस्तों जो अगला सीक्वेंस बना रहा हूं ना, मुझे उसमें भी आप लोगों से बहुत प्रॉम्प्ट आंसर्स चाहिए. फर्स्ट आई एम ड्रॉपिंग अ सीक्वेंस विद द नेम साइक्लिक सीक्वेंस. अगर होगा तो ड्रॉप हो जाएगा. जी मेरे सिस्टम में था इसके लिए मैंने ड्रॉप कर दिया. मैंने एक सीक्वेंस बनाया है. प्लीज हियर मी वेरी वेल. ये सीक्वेंस साइक्लिक सीक्वेंस किस वैल्यू से स्टार्ट होगा? वन से या फोर से? किस वैल्यू से वो स्टार्ट करेगा? वन से या फोर से? बढ़िया, शुरू वो फोर से करेगा. नेक्स्ट वैल्यू क्या होगी? फोर के बाद नेक्स्ट वैल्यू क्या होगी? सिक्स. बढ़िया, फोर प्लस टू सिक्स, सिक्स प्लस टू एट, ऐसे वो आगे बढ़ेगा. बहुत अच्छे. वो कहां तक जाएगा? सिक्स एट टेन ट्वेल्व फोर्टीन, कहां तक जाएगा? ऐसे वो टेन तक जाएगा. अच्छा अच्छा, मैक्स वैल्यू टेन है ना उसके लिए. बढ़िया, ठीक है. अब वो टेन तक पहुंच गया क्योंकि आपने लिखा है कि ये सीक्वेंस साइक्लिक होना चाहिए. तो टेन से वो पलटी मारेगा, यू टर्न मारेगा. वो कहां जाएगा वापस? फिर कहां जाएगा वापस? फिर वो जीरो पर, करेक्ट, क्योंकि वो मिन वैल्यू है. तो आप जरा समझिए कि साइक्लिक अगर आप देते हो तो आपको स्पेसिफाई करना चाहिए कि आपका मिन वैल्यू क्या है और आपका मैक्स वैल्यू क्या है. इसके लिए वो साइकिल करेगा मिन और मैक्स के बीच में. आप कहोगे लेकिन पहली बात तो शुरू तो फोर से हुआ था. हाँ, सही है ना, क्योंकि आपने लिखा ना स्टार्ट विद फोर. मतलब साइक्लिक सीक्वेंस जब शुरू हो तो वो शुरू फोर से हो, लेकिन शुरुआत तो एक ही बार होती है ना. घड़ी घड़ी सॉरी शुरू होगा, शुरुआत एक ही बार होती है. अब शुरू हो गई वो तो शुरू फोर से होगा. उसके बाद अगर वो टेन पर पहुंचा तो रिवर्ट करके जीरो पर आएगा, जीरो से वापस टेन पर जाएगा, टेन से वापस जीरो पर जाएगा, गोल गोल घूमता बैठेगा. ओके, एक और छोटी चीज. इस साइक्लिक सीक्वेंस के लिए आपने कंप्यूटर मेमोरी से कितना कैश मांगा है? फोर यूनिट्स, फोर नंबर्स का स्टोर करने का कैश मांगा है. बाय डिफॉल्ट इंटरनली कुछ कैशिंग होती है, लेकिन यहां पर आप खुद बोल रहे हो कि मुझे चार, लास्ट चार नंबर्स इस सीक्वेंस के कैश मेमोरी में चाहिए. अभी मैं आपसे कॉमन सेंस का सवाल पूछ रहा हूँ. कॉमन सेंस का सवाल, आपके कंप्यूटर में बहुत सारे मेमोरी यूनिट्स होते हैं. आपके कंप्यूटर में हार्ड डिस्क है, आपके कंप्यूटर में SSD है, आपके कंप्यूटर में मेन मेमोरी है, आपके कंप्यूटर में कैश है. इन सब में से फास्टेस्ट मेमोरी यूनिट कौन सा है? व्हिच इज द फास्टेस्ट ऑफ ऑल? हार्ड डिस्क, SSD, मेन मेमोरी या कैश? ऑब्वियसली द करेक्ट आंसर इज कैश मेमोरी. कैश मेमोरी इज मच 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 फास्टर. सीक्वेंस क्या होता है? सबसे स्लोएस्ट हार्ड डिस्क है, हार्ड डिस्क से फास्ट SSD है, SSD से फास्ट आपका RAM या मेन मेमोरी है, और उससे फास्ट आपका कैश मेमोरी. कैश मेमोरी बहुत थोड़ा होता है, बहुत कम होता है, वो मदरबोर्ड में ही रहता है. इसके लिए अगर आप कोई कंप्यूटर बाय करते हो तो आप देखिए जरा L1 कैश, L2 कैश स्पेसिफिकेशन लिखे रहते हैं. तो ज्यादा कैश होगा तो मतलब कंप्यूटर विल वर्क फास्टर. एनीवे, ज्यादा इस पॉइंट पर वो मुद्दे की बात नहीं. अब जो सीक्वेंस बन गया है साइक्लिक सीक्वेंस, इस साइक्लिक सीक्वेंस को मैं आपके सामने यूज कर रहा हूं. चेक करना कि वो गोल गोल घूमता है कि नहीं. चेक करना, पहली बार उसने फोर दिया, सेकेंड टाइम सिक्स दिया, तीसरी बार एट दिया, चौथी बार टेन दिया. अभी एरर नहीं देगा वो आपको, बेफिक्र रहो. टेन से मैक्स वाली से रिवर्ट होकर वापस जीरो पर आ जाएगा. ये एक ब्यूटीफुल बात है उसकी. बस टू पर चले गया, सो ऑन एंड सो फोर्थ. ओके, किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम में ये सीक्वेंस आपको एरर नहीं देगा. वो गोल गोल घूमेगा बिटवीन मिन एंड मैक्स वाली. ओके, अब दोस्तों आपका टर्न है. आप इस सीक्वेंस को बनाओगे और मल्टीपल टाइम्स यूज करोगे टेस्ट करने के लिए, जैसे मैंने किया. होल्ड कर रहा हूं मैं.
Great. Dilna, Deepak, Amit, and Srinath have reported done. Waiting for others. Great. So friends, and majority of you have done. I'm coming into the last part where I'm trying to solve 7.27 and 7.28, which is given in our notes. What is the question given? The question given is as follows. It is telling us to create a sequence so-and-so name, min value as 1, start as 10, increment by 2, and cache as 20. Now I want everyone to think for 1 minute. Don't spend too much time. 1 minute I want all of you to think that if I have made this particular sequence, and if I look at insert into the table called supplier, column ID and supplier name, assume the supplier table already exists. Please assume supplier table already exists. Then the values are supplier sequence dot next val. That means jo sequence aapne upar banaya tha, usme se value extract kar rahe ho. This makes a lot of sense, na? Because ID apna primary key hai. Ab tak hum kya kar rahe the? Hum primary key ko khud values de rahe the. Wo sahi tarika nahi hai. सही तरीका होगा कि हम एक सीक्वेंस बना दें और वो सीक्वेंस के ऊपर डॉट नेक्स्ट वैल्यूज करें सो दैट हमको सीक्वेंस से रिलेटेड डेटा मिलते जाए हमको सीक्वेंस से रिलेटेड डेटा मिलते जाए ये सही तरीका होता है. सो आईडी को हमेशा एक प्राइमरी की मिलेगा जो आप यहाँ देख रहे हो अमूल करके आपने सप्लाई नेम में स्टोर कर दिया. ठीक है, अब मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि अमूल को क्या आईडी मिलेगी. अमूल को क्या आईडी मिलेगी, कौन आएगा ऑडियो पर बोलने के लिए? सर 10. बिल्कुल. और क्या लगता है आपको जो नेक्स्ट है बास्किन रॉबिन्स उसको क्या आईडी मिलेगी? 12. क्यों 12 क्यों 11 क्यों नहीं? अब ये करके मैं आपको दिखा रहा हूँ. एक्चुअली मुझे करने की जरूरत तो नहीं होनी चाहिए, आप लोग को ही करके देखना चाहिए ना. तो मैं काम करता हूँ, मैं आपको सारे कमांड दे रहा हूँ. फर्स्ट इज क्रिएटिंग अ सीक्वेंस. मैंने इसमें केवल स्टार्ट पर तो इंक्रीमेंट ही लिखा है, बाकी चीजें कुछ यूजलेस है, कुछ काम के नहीं है. आई एम ड्रॉपिंग अ टेबल कॉल सप्लायर, क्योंकि मेरे केस में सप्लाई टेबल है, आपके केस में नहीं है. आई एम इंसर्टिंग सम रिकॉर्ड्स एंड देन डूइंग सेलेक्ट स्टाफ फ्रॉम सप्लायर. जरा चेक कीजिए इतने कमांड्स रन करके, देखिए क्या एक्सपीरियंस हो रहा है आपको. अमूल को प्राइमरी की 10 मिलना चाहिए, बास्किन रॉबिन्स को 12 मिलना चाहिए, मिला कि नहीं मिला बताइए मुझे. वेरी नाइस, विशाल ने वेरीफाई कर दिया है कि उसने देखा कि अमूल को प्राइमरी की 10 मिला और बास्किन रॉबिन्स को 12 मिला, बट आई एम स्टिल वेटिंग फॉर एवरीवन टू एक्नॉलेज. विशाल इन द मीन टाइम एक आंसर करो ना मेरा सवाल ऑडियो पर आकर. सेलेक्ट स्टार फ्रॉम सप्लायर तो आपने किया, आपको आंसर मिला वो 10 12, वो ठीक है 10 अमूल 12 बास्किन रॉबिन्स. ये अगर अभी अभी वापस से सप्लायर सीक्वेंस डॉट कर वैल करोगे तो क्या आंसर आएगा?
क्या सर? ये जो लाइन नंबर 445 जो लिखा है, ये लाइन अगर आपने रन किया तो क्या आंसर आएगा? 14 आएगा। करवाल 14 देगा। करवाल का मतलब क्या होता है? करवाल का मतलब होता है लास्ट यूज्ड वैल्यू। आपने लास्ट वैल्यू कौन सी यूज की बास्किन रॉबिन्स में? तो फिर करवाल क्या आंसर देगा? सिंपल, पे अटेंशन विशाल, यू आप डेटाबेस में कुछ काम कर भी रहे हो, फिर भी आपका ऐसा परफॉर्मेंस तो कैसे गाड़ी चलेगी? नहीं सर, वो बीच में थोड़ा बंद हो गया था 20 मिनट के लिए। ओके, छूट गया था थोड़ा। So, Kerval, as people are reporting on the group, will give me 12, obviously. Naturally, वो 12 देगा, because last value जो हमने use किया है, वो 12 था. Perfect. Great. So, I think we are almost on time, and मुझे expected था कि कुछ part शायद overlap हो जाएगा, या कुछ part complete नहीं होगा, and my intuition went correct. Not a problem. I plan to keep this last session, which should be less than an hour, it should be less than 1 hour session, maybe 40-45 minute session on Wednesday, and then I'm also going to give you the process of getting the certification for SQL. I'll explain the whole process of how to get the certification for SQL, and I plan to keep it on Wednesday morning, but please don't worry, I'll 99% will be Wednesday morning only, but I'm going to intimate you, I'm going to inform you over the group, okay? And Dinna, I'll please request you to take responsibility to remind me over the SQL group for the extra lecture of SQL.